आज अभी हाल ही में मैं दिल्ली गई थी और वहाँ पे मैंने कुछ मॉकटेल्स और लेमनेड की रेसिपी सीखी थी। तो मैंने सोचा क्यों ना एक रेसिपी आपके साथ भी शेयर की जाए, क्योंकि ये मुझे बहुत ही पसंद आई और बनाने में भी बहुत इजी है और आप इसे इजीली परचेज भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसका परचेज लिंक जो है वो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे की साइड दे दिया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे क्लिक कीजिए और वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा। आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप इसकी परचेजिंग साइट पे जा सकते हैं और वहाँ से इजीली परचेज कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे हमारे फेस्टिवल्स का सीजन आ रहा है और लोगों के घरों में मेहमान वगैरह आते रहते हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, उन्हें सिर्फ कोल्ड ड्रिंक्स सर्व करके रह जाते हैं, कुछ नई रेसिपी या फिर कुछ नई मॉकटेल नहीं सर्व कर पाते। तो आप इस फेस्टिवल पे उन्हें कुछ नया सर्व कीजिए, क्योंकि उन्हें बहुत पसंद आएगा और बड़ी फटाफट, मतलब 1 मिनट में ये रेसिपी आपकी तैयार हो जाती है। तो आइए हम ये 1 ग्लास ग्रीन एप्पल लेमनेड स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम आइस लेंगे। इसमें हम सबसे पहले थोड़े से आइस क्यूब्स डाल देते हैं। अब हम इसमें ये जो सिरप है ग्रीन एप्पल लेमनेड, ये हम करते हैं। इस सिरप को हमें 15 ml डालना होता है, तो हम इसे 2 बार प्रेस करेंगे तो हमारा 15 ml आ जाता है। लेकिन अगर आपके पास ये वाला जो पंपिंग मशीन है ये नहीं है तो आप घबराइए मत, इसे आप परचेज भी कर सकते हैं। वैसे ये इजीली अवेलेबल होती है, लेकिन अगर आप नहीं परचेज कर पा रहे हैं तो आपके पास कोई भी क्वांटिटी मेजरमेंट हो तो आप उससे 15 ml इसमें सर्व कर सकते हैं। मतलब तो हम इसमें 15 ml ले लेते हैं। ये हमारा 15 ml हो गया है। अब हम इसमें ये डाविंसी गुरमेट मसाला जो है वो ऐड करेंगे। इस मसाले में हमारे मोस्टली सारे स्पाइसेस मिक्स होते हैं, तो इसका सारा जो हमारे स्पाइसेस का फ्लेवर होता है वो एक बार में हमारे इसमें ऐड हो जाता है। तो हम पहले इस मसाले को ऐड कर देते हैं। इसमें हम अप्रोक्स 5 ग्राम ये मसाला ऐड करते हैं। ये हमारा ऐड हो गया है। अब हम इसमें एक स्प्राइट, ये हमने ली है, स्प्राइट ऐड करेंगे। इससे हमारा टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एट लास्ट हम थोड़ी सी आइस क्यूब्स इसमें और डाल देते हैं। और आप जितनी कोल्ड इसे पीना चाहते हैं, जितनी ठंडी, वैसे ये मॉकटेल जो है हमारी ठंडी ही अच्छी लगती है, उस हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। और ये हमारा ये जो है बिल्कुल बनके तैयार है। इसे एक बार हम स्टिर कर लेते हैं। ये हमारा बिल्कुल बनके तैयार है। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये रेसिपी एकदम न्यू स्टाइल की पसंद आई होगी और इस बार आप फेस्टिवल्स पे अपने गेस्ट को यही सर्व करेंगे। और इसका परचेज लिंक, इन दोनों प्रोडक्ट्स का मैंने परचेज लिंक नीचे दे दिया है। और ये मत सोचिए कि आप इस मसाले को सिर्फ इस मॉकटेल में यूज कर सकते हैं, आप और भी तरह के लेमनेड मॉकटेल्स में यूज कर सकते हैं। इनफैक्ट आप अपने किचन में भी यूज कर सकते हैं किसी भी मसाले की जगह, क्योंकि इस मसाले में सारे स्पाइसेस ऐड है। तो आप अपनी कोई भी न्यू रेसिपी में से ऐड करेंगे तो उसका टेस्ट भी बहुत डिफरेंट